हेलो गाइस, ट्रेन आ चुकी है। ये देखो ट्रेन, इसके ऊपर बैठ के पूरे इको पार्क का सफर करेंगे। चलो बैठते हैं। मेरे को यहाँ बैठना है। अब बस टाइम लग देखो जब हम कहाँ घूमते हैं। तो अभी ट्रेन स्टार्ट होने वाला है थोड़ी देर में। मज़ा आ गया। सनसेट देखो बहुत सुंदर लग रहा है। देख सकते हो बादल एकदम पानी है। ये आधा घंटा घुमाएगा 6 किलोमीटर में पूरा एक इको पार्क का। बहुत बड़ा है। तो देखते हैं। ट्रेन स्टार्ट हो गया।